आंखें बंद करो और मेरे साथ पैसिफिक ओशन की गहराई में चलो। मैं धीरे धीरे पानी के अंदर उतर रहा हूँ। 100 मीटर, 500 मीटर और 1000 मीटर। अब सूरज की रोशनी भी गायब हो चुकी है, हर तरफ सिर्फ अंधेरा है। अचानक मेरे कानों में एक अजीब आवाज़ गूंजती है, इतनी ताकतवर कि मुझे लगता है कि पूरा समंदर हिल गया हो। मैं डर कर इधर उधर देखता हूँ, लेकिन वहाँ कोई नहीं, ना वेल, ना शार्क, ना कोई और जानवर, बस अंधेरा। और एक सवाल, आखिरी आवाज़ किस चीज़ की थी? सच कहूँ, जब मैंने पहली बार तब ब्लू के बारे में सुना, मुझे लगा ये सिर्फ इंटरनेट की और हॉरर मूवी की स्टोरी होगी। लेकिन जब मैंने रिसर्च शुरू की तो मुझे पता चला ये आवाज़ हकीकत में रिकॉर्ड हुई थी, और इसे रिकॉर्ड किया था अमेरिका के NOAA ने। ये कोई फेक रिकॉर्डिंग नहीं थी। सबसे हैरानी की बात, ये आवाज़ इतनी पावरफुल थी कि हज़ारों किलोमीटर दूर लगे अंडर वाटर माइक्रोफोन में से एक साथ सुना। तो फिर ये आवाज़ किसने निकाली? साल था 1997। पैसिफिक ओशन के नीचे कुछ खास माइक्रोफोन लगे गए थे। इनका मकसद था सबमरीन और अंडर वाटर एक्टिविटी को मॉनिटर करना। सब कुछ नॉर्मल चल रहा था, तभी एक अजीब सिग्नल रिकॉर्ड हुआ। साइंटिस्ट ने उस रिकॉर्ड को सुना और उसका नाम रखा द बटूक। यह आवाज़ लगभग 1 मिनट तक रिकॉर्ड हुई, और उसकी फ्रीक्वेंसी किसी आम समंदर जानवर जैसी नहीं थी। जब मैंने रिकॉर्डिंग सुनी तो मेरे दिमाग में पहला ख्याल आया, क्या ये किसी बहुत बड़े जानवर की आवाज़ हो सकती है? इंटरनेट पर लोगों ने तुरंत थ्योरीज बनाना शुरू कर दी। किसी ने कहा एक जायंट सी मॉन्स्टर है, किसी ने कहा ये वो मखलूक हो सकती है जिनका जिक्र सिर्फ कहानियों में मिलता है। कुछ लोगों ने इसको एलियन एक्टिविटी तक कह दिया। सच में ये थ्योरी सुनने में बहुत इंटरेस्टिंग लगती, लेकिन क्या इनका कोई सबूत था? नहीं। फिर मैंने साइंटिस्ट्स की रिपोर्ट देखना शुरू की, और कहानी ने यही नया मोड़ ले लिया। ये आवाज़ किसी जानवर की भी हो सकती है, लेकिन अगर ऐसा होता तो उस जानवर का साइज ब्लू व्हेल से भी बड़ा होना चाहिए था, और आज तक ऐसा कोई जानवर कभी नहीं मिला। बाद में NOAA के रिसर्च ने एक और थ्योरी दी। उनके मुताबिक ये आवाज़ शायद एंटार्कटिका के पास टूटने वाले बड़े आइसबर्ग की वजह से पैदा हुई थी। जब बर्फ का बहुत बड़ा टुकड़ा एक दूसरे से टकराता है तो या टूट कर समंदर में गिरता है, तो कभी कभी उनसे ऐसी लो फ्रिक्वेंसी साउंड पैदा हो सकती है। ये एक्सप्लेनेशन साइंटिफिक एविडेंस के साथ ज़्यादा मैच करती है, लेकिन आज भी कुछ लोग इसे मुतमईन नहीं है। मैं फिर उस गहरे समंदर को इमेजिन करता हूँ जहाँ आज भी इंसान सिर्फ एक छोटा सा हिस्सा एक्सप्लोर कर पाया। हम चांद पर पहुँच के मार्स की तस्वीरें भेज दी, लेकिन अपने ही समंदर का ज़्यादा हिस्सा अभी तक नहीं जानते। तो क्या द ब्लू सिर्फ टूटी हुई बर्फ का आवाज़ थी, या फिर समंदर की गहराई में एक ऐसा राज छुपा है जिसे हम आज तक नहीं जानते? हमारा क्या ख्याल है? साइंस सही है या कहानी अभी तक बाकी है? कमेंट करके ज़रूर बताना।